everyone, welcome to Maneuver Law Entrance Exam. So in today's session, we will try to explore the elite exam, which is for the top NLUs, National Law University, Delhi. So if you're a law aspirant and targeting the top NLUs, so here is one of the top exam for National Law University, Delhi. So CLAT ke through basically jo top NLUs target karte ho, but National Law University Delhi के लिए एक अलग से एग्जाम होता है, which is known as the ILET exam. So ILET 2025 के लिए अगर आप टारगेट कर रहे हो, तो this video will be very helpful for you, because in this video, in detail we will discuss to try to understand about the notification, cutoff, placement and fee structure. So everything you will see. So if you are a law aspirant and 2025 में top law university को target कर रहे हो, so इस video को end तक देखना, काफी कुछ information मिल जाएगा, as well as इस channel से connected रहना, Maneuver Law Entrance से connected रहना. So channel को subscribe कर लेना, and video अच्छा लगे तो like कर लेना, as well as you can join these two group where I will share the study material and elite exam का past year paper also I will share in that group, so you can see that paper to understand the difficulty level type of the question, as well as you can follow us on these two social media platform where you will get the continue update related to the exams and preparations. And जिन लोगों ने अभी तक preparation start नहीं किया, because ये exam December में होने वाला, 8 December को, तो this is a very right time to start. End of the video I will explain about the batches, how you can start your preparations from June onwards. So video को end तक देखना, पूरा detail में explain करूंगा. So first basically this is the structure, building structure of National Law University Delhi, जो कि दिल्ली में है, and जो इंडिया के top law universities के लिए exam होते हैं, इंडिया में काफी well known exam है, which is CLAT. So if you are a law aspirant, so hope so कि CLAT से related सारे information आपको पता होगा. अगर से नहीं है तो आप Maneuver के channel से connect रहो, सारे details, information related to different entrance exam, eligibility, सब पूरा details, difference between the top NLUs, सारे information आपको मिल जाएंगे इस channel पे. So यहाँ पे जो एक अलग से exam होता है National Law University Delhi के लिए, and this exam is known as what? ELIT. So All India Law Entrance Test and 2025. इसलिए आप 12th में हो या फिर आपका हो गया है, तो अगर से Top Law University Delhi को target कर रहे हो, तो आपको अलग से ये exam लिखना पड़ेगा. Now move to the important information. So यहाँ पे जो first information है 2025 के लिए, guys, notification release हो गया है. तो अगर से ये ऑफिशियल नोटिफिकेशंस को आप देखो, तो यहाँ पे जो ऑल इंडिया लॉ एंट्रेंस टेस्ट 2025 के लिए, एलिट के लिए, सो एडमिशंस 5 ईयर, ये जो प्रोग्राम ऑफर करते हैं, बीए एलएलबी ऑनर्स 5 ईयर प्रोग्राम ऑफर करते हैं, एंड जो यहाँ पे एग्जाम होने वाला है 8 दिसंबर 2024 को एग्जाम होगा. फॉर्म फिलिंग एंड अदर इन्फॉर्मेशन अभी रिलीज नहीं हुआ है, सो ये अभी अपडेट हो जाएगा इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे. सो इफ यू वांट, सो यू कैन सब्सक्राइब Maneuver चैनल, जिसपे आपको कंटिन्यू अपडेट्स मिलते रहते हैं, जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आते रहते हैं इन सारे इंस्टीट्यूशन से. नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, एलिजिबिलिटी. सो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे आप देख लो, हायर सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 10+2 सिस्टम आर equivalent examination there to securing the aggregate not less than 45. It means 45% आपका होना चाहिए 12th में for the general category, and then total marks 40% for the STSC and person with disability. So जो reserve category में आते हैं specifically STSC and person with disability में 40% यहाँ पर आपका होना चाहिए 12th में. कोई भी एज क्राइटेरिया यहाँ पे नहीं है. सो आप अगर से 12th में हो या फिर पास आउट हो, टॉप लॉ यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हो क्लैट के थ्रू, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली को आप एलिट के थ्रू टारगेट कर सकते हो. मेरा सजेशन है कि अगर आप क्लैट का प्रिपरेशन कर रहे हो, तो इस एग्जाम का भी प्रिपरेशन करो, बिकॉज ऑलमोस्ट अगर सिलेबस देखो तो 80% सिलेबस पूरा का पूरा सेम है. अगर से सेक्शन वाइज अगर से हम देखें, तो इस इंट्रेंस का जो बेसिकली पैटर्न है, तो देखो यहाँ पे भी इंग्लिश है, जो कि 50 क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, एंड करेंट अफेयर्स एंड जनरल नॉलेज 30 क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे, एंड लॉजिकल रीजनिंग 70 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे. तो टोटल ये हो जाएगा आपका 150 क्वेश्चन, और इसी लॉजिकल रीजनिंग में लीगल अवेयरनेस से रिलेट करके कुछ क्वेश्चंस होंगे. अगर आप पेपर देखोगे प्रीवियस ईयर का, तो उसी में इंक्लूड करके जो बेसिक प्रिंसिपल फैक्ट एंड लीगल अंडरस्टैंडिंग वाले क्वेश्चन आते हैं, बहुत डिटेल में नहीं होते, बहुत नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं. उन्होंने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मेंशन करके रखा है कि इसके लिए कोई आपको बहुत लीगल की डेप्थ अंडरस्टैंडिंग की कोई नीड नहीं है, जस्ट दे विल आस्क द बेसिक क्वेश्चन. सो अगर से यहाँ पे पैटर्न देखो, तो ये पैटर्न होगा. यहाँ पे टोटल टाइम जो आपको दिया जाएगा 120 मिनट्स का टोटल टाइम होगा इस पूरे को अपीयर करने के लिए. इसमें किस टाइप के एक्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बेसिकली नॉर्मल इंग्लिश में देखो तो पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, ग्रामर बेस्ड, फिलिंग द ब्लैंक्स, इडियम एंड फ्रेजेस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे. यहां पे अगर देखो तो करंट अफेयर्स से जो डिफरेंट एरिया होता है, स्पोर्ट्स से, गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट से रिलेट करके, अवार्ड्स रिलेटेड, नोबेल प्राइज एंड नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल के जो अवार्ड्स होते हैं, एंड स्टैटिक जीके के जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी
एंड पॉलिटी से रिलेटेड करके जो बेसिक क्वेश्चन है वही सब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर से मैं आपको यहाँ पे शो करूँ एक्चुअल पेपर को, देखो ये 2023 का एक्चुअल पेपर है। इस पेपर को मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा, आप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहां पे ये पेपर को आप देख के इसके सारे पार्ट को एज अ डिफिकल्टी लेवल को आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इट मींस टाइप एज वेल एज डिफिकल्टी, तो काफी इजी हो जाता है अगर से प्रीवियस ईयर पेपर को आप एनालिसिस कर लो। सो बेसिकली अगर से आप क्लैट का प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसका ऑटोमेटिक प्रिपरेशन हो जाएगा, सिर्फ आपको क्वेश्चन टाइप समझना, बिकॉज क्लैट इज अ पैसेज बेस्ड क्वेश्चन और एलेट यहाँ पे जो आपको इस तरह से क्वेश्चंस दिया जाएगा जो नॉर्मल एग्जाम्स में आते हैं। जस्ट यू हैव टू अंडरस्टैंड द पेपर पैटर्न, डिफिकल्टी लेवल। अगर से आप ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रहे हो तो यू जस्ट हैव टू गो थ्रू द पेपर कि इस पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। बाकी सारी चीजें वही है, वही करेंट अफेयर्स है, वही इंग्लिश है, वही रीजनिंग्स है। सो यू जस्ट हैव टू अवेयर अबाउट दिस पेपर पैटर्न। ओके, तो दिस इज अ पेपर पैटर्न, टाइम ये है। एंड अगर से हम यहाँ पे बात करें मार्किंग सिस्टम की तो यहाँ पे माइनस मार्किंग भी है, माइनस मार्किंग 2.5। इट मीन्स अगर से आप रॉन्ग आंसर मार्क करते हो तो पेनल्टी के लिए आपको 1/4 का माइनस मार्किंग भी है। ओके, सो दीज आर द एरिया फ्रॉम वेयर यू विल सी द क्वेश्चन। एंड तीन ही सेक्शन है, तीनों सेक्शन में अगर देखो तो टाइम आपको 120 मिनट, 150 क्वेश्चन के लिए, पेनल्टी मार्क्स भी है। सो बेसिकली आपका प्रिपरेशन काफी डिसेंट वे में होना चाहिए बिकॉज लेस देन 1 मिनट में आपको क्वेश्चन अपीयर करना है, क्वेश्चन टाइप को अंडरस्टैंड करना है। सो फॉर दैट यू नीड अ प्रॉपर ट्रेनिंग, काफी अच्छे से अंडरस्टैंड करके आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करना है। नेक्स्ट जो यहाँ पे अगर हम देखें तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो यहाँ पे है एग्जाम के अकॉर्डिंग, सो जो प्रीवियस 5 ईयर 2021, 2022, 2023 इन सब का एनालिसिस करके जो यहाँ पे मैं आपको को ये बता रहा हूं कि 85 से 95, इट मींस अगर से क्वेश्चन पेपर डिफिकल्ट रहा तो कम रहता है, क्वेश्चन पेपर थोड़ा सा इजी हो गया तो ज्यादा हो जाता है। तो अगर से आप देखो तो जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो ये आपका कट ऑफ जाता है 85 से 95। एंड अगर से रैंक की बात करूं तो 80-90 रैंक अगर से आपका है तो जनरल कैटेगरी में आपका इजीली हो जाएगा। ओबीसी नॉन क्रीमी में आते हो तो 65 से 70 मार्क्स तक, जिसमें 500 से 550 तक आपका रैंक है तो हो जाता है। ईडब्ल्यूएस कोटा में आता हो तो 60 से 65 एंड दिस इज द रैंक इज रिक्वायर्ड। एसटी एससी और एससी एंड एसटी का देख लो मार्क्स यहाँ पे आपको दिख जाएगा और ये रैंक बेसिकली रहेगा तो इजिली आपका हो जाएगा। तो ये एज पर द 5 ईयर का जो ट्रेंड है डिफिकल्ट टू इजी, मतलब किसी साल पेपर इजी भी रहा है, किसी साल डिफिकल्ट रहा है, तो ये एक मैंने रेंज आपको प्रोवाइड कर दिया है कि इतने रेंज में आप मैक्सिमम मान के चलो, आप मैक्सिमम स्कोर को टारगेट रख के समझ सकते हो कि इतना अगर से आप स्कोर कर पा रहे हो तो इट्स बेटर, इट्स इजी फॉर यू टू गेट द एडमिशन इन दिस NLU नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली। तो ये तो हो गया कट ऑफ, होप सो बेसिक आइडिया आपको लग गया होगा। नाउ आई एम मूविंग टू द रिजर्वेशन, तो देख लो यहाँ पे रिजर्वेशन जो कि उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे मेंशन है, तो टोटल सीट यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेगी 110 में 50% जो सीट्स है इट्स फॉर द जनरल कैटेगरी एंड 50% सीट है इट्स रिजर्व फॉर द रिजर्वेशन कैटेगरी। तो देखो यहाँ पे 50 सीट्स अगर आप देखो तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन फॉर द पर्सन विद डिसेबिलिटी PWD कोटा के लिए है 3 and 47, यहाँ पे आप देख सकते हो। इस तरह से अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए 24, देन शेड्यूल ट्राइब, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन एंड सब टोटल्स यहाँ पे देखो तो 110 एंड दीज आर द कोटा फॉर द फॉरेन, जो फॉरेन स्टूडेंट्स हैं। अगर से यहाँ पे कोई फॉरेन स्टूडेंट्स नहीं मिला आप इस 2024 का देख सकते हो तो वो जनरल कैटेगरी को वो सीट यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो इस तरह से ये पूरा इंक्लूड करके 123 सीट्स टोटल अवेलेबल है जिसमें इंडियन स्टूडेंट्स के लिए 110 एंड दिस इज द रिजर्वेशन क्राइटेरिया। सो एज पर द रिजर्वेशन इफ यू आर अंडर द रिजर्व कैटेगरी तो आपके लिए काफी बेटर है, जनरल कैटेगरी के लिए हो तो आपको काफी हार्डवर्क करना पड़ेगा। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द फीस स्ट्रक्चर। तो फीस स्ट्रक्चर बेसिकली जो यहाँ पे है आप देख सकते हो एंड दिस इज ऑल्सो मेंशन ऑन देयर ऑफिशियल वेबसाइट, वहां से मैंने डेटा बेसिकली लिया हुआ है। तो ये जो पर एनम फीस स्ट्रक्चर इन्होंने मेंशन किया है, सो जो एडमिशन वन टाइम फीस है यहाँ पे 10,000, ट्यूशन फीस है 1,42,000, इसको डॉलर में भी बेसिकली मेंशन किया है। एकेडमिक सर्विस फैसिलिटी 43,000, 77,000, 20,000 फॉर द यूटिलिटी सर्विसेज, 25,000 रिफंड स्टेट डिपॉजिट, हॉल ऑफ रेजिडेंस चार्जेस, तो हॉस्टलर ये पर एनम 83,000, मेस चार्जेस 45,000। तो इस तरह से इन्होंने सारे चार्जेस यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। अगर से इन सबको आप इंक्लूड करोगे तो ये लगभग आपका 4 से 5 लाख के बीच में आएगा, 4 to 5 लाख के बीच में आएगा। थोड़े बहुत जो रिजर्व कैटेगरी के उनको कुछ बेनिफिट भी मिलेगा, तो 4 to 5 लाख के बिटवीन मान के चलो। तो ओवरऑल अगर से आप देखो तो 5 ईयर में आपका 52
25 to 30 के लगभग लगभग पूरा जाएगा 5 ईयर का कोर्स कंप्लीट करने में नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली में. ओके, सो होप सो फीस स्ट्रक्चर आपको क्लियर हो गया होगा. नाउ आई एम मूविंग टू द प्लेसमेंट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ऑल द स्टूडेंट्स आर वेटिंग फॉर इट. एंड मेन एम यही होता है कि किसी भी इंस्टीट्यूशन में जाए तो वहां का प्लेसमेंट रिकॉर्ड क्या है. सो यहाँ का प्लेसमेंट रिकॉर्ड काफी अच्छा है, 100% यहाँ पे प्लेसमेंट है बेसिकली. एंड अगर से प्लेसमेंट रिकॉर्ड डिफरेंट ईयर्स के हम इवेल्युएट करें तो यहाँ पे जो एवरेज प्लेसमेंट रेंज मिलता है अपने को 10 to 14 lakh का पर एनम आपको प्लेसमेंट मिलेगा. और अगर से यहाँ पे हाईएस्ट देखें तो 18 टू 20 देखने को मिला है, 18 टू 20 किसी किसी ईयर में 20. सो हाईएस्ट प्लेसमेंट जो है वो 20 आप मान सकते हो. और एवरेज जो 10 टू 14 फ्रेशर्स के लिए मिलता है. दीज ऑल आर द वेल नोन कंपनीज जो आती हैं प्लेसमेंट के लिए और इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मेंशन है इन कंपनीज के नाम. सो यू कैन गो एंड सी. सो बेसिकली दीज ऑल आर द कंपनीज एंड दिस इज द प्लेसमेंट रिकॉर्ड. सो होप सो मोस्ट ऑफ द डिटेल्स रिलेटेड टू द नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली से रिलेट करके आपको क्लियर हो गया होगा. तो इफ यू आर टारगेटिंग तो आपको एलिट एग्जाम टारगेट करना है. इफ यू वॉन्ट टू गेट द एडमिशन इन नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली सो यू हैव टू क्रैक द एलिट एग्जाम. और एलिट एग्जाम को क्रैक करने के लिए यू शुड हैव बेटर अंडरस्टैंडिंग अबाउट द ऑल द सेक्शन. सो दिस इज अ वेरी राइट टाइम यू कैन स्टार्ट योर प्रिपरेशन. क्लैट के साथ आप एलिट भी टारगेट कर सकते हो. इट मे बी कि दोनों में से किसी एक में बेटर कर जाओ तो इट्स वेरी गुड चांस फॉर यू टू गेट द एडमिशन इन टॉप लॉ यूनिवर्सिटी इन इंडिया. सो इट्स माई सजेशन टू ऑल एस्पिरेंट्स. सो अगर अभी तक आपने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया है सो दिस इज अ वेरी राइट टाइम, बिकॉज अब डिले हुआ तो काफी डिफिकल्ट हो जाएगा पूरे सिलेबस को कवर करना. सो हियर यू कैन स्टार्ट योर प्रिपरेशन विद मैनुअर अंडर द गाइडेंस ऑफ द एक्सपर्ट फैकल्टी. सो इफ यू आर मुंबई बेस्ड सो इट्स वेरी गुड चांस फॉर यू, यू कैन ज्वाइन अस फॉर द वसई दादर अंधेरी थाने एंड बोरीवली. इफ यू आर आउट ऑफ मुंबई एंड महाराष्ट्र सो यू कैन ज्वाइन अस फॉर द ऑनलाइन. सो यू कैन कॉल ऑन दीज नंबर, यू कैन टॉक टू आवर काउंसलर, दे विल गाइड यू इन अ राइट वे रिलेटेड टू दिस एग्जाम्स एंड प्रिपरेशंस एवरीथिंग. एंड यू विल गेट एवरीथिंग फॉर योर प्रिपरेशन. इट मीन्स 10,000 क्वेश्चन, बेसिक एंड एडवांस लेवल लर्निंग and doubt classes and exam level mock test strategy and workshop. Okay, so that's it in today's session. So hope so sare doubts clear ho gaye honge. And after that if you have any other doubt, any other query related to the admission process and preparation, so you can ask in a comment. Otherwise you can call to our counselor, so they will guide you in a better way. एंड अगर से वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कंटिन्यू कनेक्ट रहना, बिकॉज यू विल गेट द कंटिन्यू अपडेट रिलेटेड टू योर प्रिपरेशंस. जय हिंद.